देवराज सेव्यमान पावनाग्र पंकजं व्यालयज्ञ सूत्र बिंदु शेखरं कृपाकरं नारदादि योगी वृंद वंदितं दिगंबरं काशिकापुरादिनाथ काल भैरवं भजे। देवराज सेव्यमान पावनाग्र पंकजं व्यालयज्ञ सूत्र बिंदु शेखरं कृपाकरं नारदादि योगी वृंद वंदितं दिगंबरं काशिकापुरादिनाथ काल भैरवं भजे। योगी का समूह जिनकी वंदना करे उस काशी के नाथ काल भैरवं को है नमन। तीनों लोक में है तू तेरा ही नाम में जब मेरे काशी परमेश्वर काल भैरवं भजे। काल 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 भैरवं काल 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 भैरवं।